तो ये है स्टूडियो मास्टर कंपनी का पी सीरीज 3.0 3000 वाट एम्पलीफायर। तो ये एम्पलीफायर हमने ऑन कर दिया है, देखिए ऑन हो गया है। इसका प्रॉब्लम है चैनल 1 का प्रॉब्लम है, चैनल 2 ठीक है। चैनल 1 में देखिए हम जब साउंड बढ़ाते हैं इसका लिमिटर का जो लाइट है वो शो करता है और साउंड ज़्यादा नहीं है, साउंड बहुत कम है और साउंड में कुछ खराबी है। तो देखिए हम इसका वॉल्यूम बढ़ाते हैं, देखिए थोड़ा देने से देखिए इसका जो लिमिट का जो एलईडी है ये शो कर रहा है। देखिए चैनल 1 का प्रॉब्लम है और चैनल 2 में देखिए, चैनल 2 में ठीक है। देखिए चैनल 2 में देखिए कुछ प्रॉब्लम नहीं है, चैनल 2 एकदम ठीक है। और चैनल 1 में फिर से एक बार देखिए थोड़ा देने से इसका जो लिमिट का जो एलईडी है वो शो किया है और साउंड भी ज़्यादा नहीं है। तो हम इस एम्पलीफायर को खोल लिया है। देखिए दोस्तों, इसमें जो पावर सप्लाई है, देखिए पावर सप्लाई में देखिए जो कंडेंसर है, ये जो कंडेंसर है, ये कंडेंसर बास्ट हो गया। देखिए पूरा बास्ट हो गया है और ये किसी ने इसको चेंज किया था तो फिर भी ये बास्ट हो गया है। तो हम इसी जो पावर बोर्ड है, इस पावर बोर्ड को हम ठीक करेंगे। पहले जो कंडेंसर है इसको हम चेंज करते हैं और बाद में देखेंगे इसका और कोई प्रॉब्लम है कि नहीं। तो जो कंडेंसर है यही ख़राब होने से ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो पहले हम ये जो कंडेंसर है इसको हम चेंज कर देते हैं। हमने पावर बोर्ड को खोल लिया है और देखिए यहाँ पर ये जो कंडेंसर है, ये दोनों कंडेंसर को हम चेंज करेंगे। तो ये दोनों कंडेंसर ख़राब है। तो ये जो दोनों कंडेंसर को हमने खोल लिया है, देखिए अभी नया कंडेंसर लगाएंगे। देखिए जो कंडेंसर है ये बास्ट हो गया है और ये भी ख़राब है। तो ये दोनों को हमने खोल लिया है, इसको हम चेंज करेंगे। और ये जो नए कंडेंसर हमने ले लिया है 10000 mFD 63 वोल्ट, तो यही कंडेंसर हम लगाएंगे। इस 10000 mFD 63 वोल्ट का है, तो एक कंडेंसर हम लगा देते हैं। ये दोनों कंडेंसर को हमने सेट कर दिया है, अभी इसको सोल्डरिंग भी कर देंगे। देखिए हमने ये जो कंडेंसर हमने सेट कर दिया है, अभी इसको सोल्डरिंग करेंगे। तो सोल्डरिंग कर देते हैं। देखिए कंडेंसर को हमने लगा दिया है, अभी हम इसको चेक करेंगे इसका जो प्रॉब्लम था वो ठीक हुआ। ऑन करते हैं। देखिए एम्पलीफायर को हमने चालू कर दिया है। देखिए अभी हम इसका वॉल्यूम बढ़ाते हैं। देखिए हमने वॉल्यूम को बढ़ा दिया है और भी बढ़ाते हैं। देखिए फिर भी ये जो लिमिट का लाइट अभी नहीं शो किया है और आज भी ठीक है। देखिए हम फुल बढ़ा दिया है, तब जब हम फुल किया है तब से लिमिटर जो एलईडी है शो किया है और नहीं तो एकदम ठीक था। जो रहना चाहिए वही है। तो इस साइड का जो चैनल 1 का प्रॉब्लम था वो ठीक हो गया है और चैनल 2 का भी हम चेक कर लेंगे। देखिए इसमें भी सेम है। देखिए वॉल्यूम देखिए फुल करने से लिमिटर का जो लाइट वो आ रहा है, शो किया है, नहीं तो एकदम ठीक है। और चैनल 1 का भी ठीक है। तो दोस्तों इसका ये जो पावर बोर्ड का जो कंडेंसर ख़राब था यही प्रॉब्लम था और बाकी सब ठीक है। तो अभी हम इसको बंद कर देते हैं, एम्पलीफायर ठीक हो गया है।